आप सभी लोग वेलकम बैक टू अ न्यू गेम प्ले वीडियो। आज हम खेलने वाले हैं फिर से फ्री फायर। आज ये वीडियो मीम वाला नहीं है भाई। हाँ भाई, ठीक है गाइस, आज हम खेलेंगे भाई CS रैंक्ड। भाई CS रैंक स्टार्ट हो गया भाई। 2 स्टार है भाई, प्लेटिनम 1 पे। क्या ओ भाई, अरे ये पड़ा है इमोट। मिशंस इवेंट्स कितनी बार खेला मैंने। इवेंट्स किधर गया? मैजिक क्यूब का किधर गया भाई? शिट यार। भाई गाइस, मुझे मैजिक क्यूब नहीं मिला। मुझे मैजिक क्यूब चाहिए था भाई। इसमें देखें क्या है। खुल जा सिम सिम। सिम सिम बोनस टास्क को कंटिन्यू टू गेम बैटल वर्ल्ड और CS रैंक। चलो रुको बेटे। हाँ, मेरा दोस्त खेल रहा था, वो नेक्स्ट एरिया खेल रहा है। चलो हम स्टार्ट कर देते हैं। बस इतना है इस वीडियो में भाई। मैं मीम नहीं डाला, एग्रीमेंट। बूम डाउन वर्थ तेरा सिस्टम के भाई। आप व्यूज नहीं दिला रहे भाई, व्यूज चाहिए मुझे भाई। मीर गेमर से आगे निकलना है। 350 भी नहीं है वो, उसके 450 होने आए हैं। ले लेता भाई। चारों के चारों इधर ही छूटे हैं। किधर से मिल रहा है इनको ये सब? अभी मिला नहीं, गायब हो गया भाई। आई थिंक आज यूनिवर्स का भी मैच हो सकता है। नॉट कंफर्म, पहले बोल रहा हूँ गाइस, नॉट कंफर्म्ड। बंदा गया। उसको नहीं, पहले उसको मारता है। दोनों को पड़ा है। भाई कंफर्म कर, मेरे तो कंफर्म कर दे भाई। तू मेरे तो कंफर्म कर दे भाई। तू यस भाई, पर मेरा एक ही हुआ। अच्छा खेला भाई। भाई देखो, बारिश की आवाज आ रही होगी हमारे इधर। अभी बारिश चल रही है। आपके लिए भाई बारिश में वीडियो बना रहा हूँ। और एक गेम बोलो कौन सी स्टार्ट करूँ? मैं बाद में वो भी करूँगा। UMP ले लिया, रश करेंगे। ग्रीमिड है अपने पास, डरने का नहीं। एक भी गोली नहीं लगी। नॉकडाउन कंफर्म। 2 ब्लड हो गए अपने। ओपी भाई, ओपी गेम प्ले हो रहा। उधर से रश करते चलो, पीछे से पड़ी भाई। उसके बंदे की रिक्वेस्ट आ गई भाई। अभी जीत गए। उस बंदे के भाई 4 किल हो गए, मेरे से 2 ही है अभी। हाँ गुड जॉब भाई, गुड जॉब।
कौन सी गन ले? 90 लेते हैं, ग्लू वॉल बस जाएगा। कौन सी इक्विपमेंट मैं तेरे को नहीं देने वाला। लॉन्ग रेंज के लिए यूएमपी यूज करेंगे, शॉर्ट रेंज के लिए P90। उधर से आ रहा है कोई, ऊपर गए भाई सब। चलो अब तुम भी ऊपर रहेंगे। उधर है सब भाई, उधर सब मर रहे हैं। First blood. इधर ही है। उधर एक वुकोंग बना था, देखा मैंने। साला 2 हेड मारा मैंने, किल चोरी कर लिया भाई उस बंदे ने। उधर 2 है। दो लॉकडाउन भाई। Double kill. 3-0। अपन के भी 4 किलो का भाई। ओपी गेम प्ले। गोल्ड फ्लोर और प्लेटिनम, मैं सब प्लेटिनम का। मैं नहीं दूंगा। हाँ ले जा, मेरे पास बहुत पैसे। मैं जेठालाल हूँ भाई। जेठालाल को अपने मिहिर गेमर पे ज्यादा व्यूज डाल, मेरे पे व्यूज ही नहीं डाले भाई। ऐसा क्यों? यूएमपी से अच्छा खेल लेता हूँ। चलो यूएमपी में इधर किधर है, मेरे को फीलिंग हो रहा है, मेरी अंदर आत्मा बोल रही है। P90 रहता है ओरा। First blood. इधर है भाई बंदा। फिलहाल ऊपर चलते, ऊपर वाले का किल करते हैं भाई। मार मार, खा गया। 5 ब्लड हो गए। इधर भी एक भागा। Double kill. इधर एक है भाई, मैंने देखा उसको, मेरे सामने ही गया। ओरा देखा गाइस। शिट मैन, 2v1 हो गया क्या? अपने बंदे हैं तो प्रो भाई। हो गया जीत गए गाइस। कितने मिनट की मैच हुई? 8 मिनट की मैच हुई। क्या लगता है एक खेले? चलो खेल लेते हैं लोन वुल्फ। देखे वो मेरा बंदा आया कि नहीं। हाँ चल, नहीं चाहिए। चल चल चल, नहीं चाहिए इस पीछे। लोन वुल्फ एग्जिट हो। एग्जिट भाई, फिर से चला गया गेम खेलने भाई वो। चलो लोन वुल्फ हो जाएगी। कुछ तो व्यूज दे दो हमें भाई। लोन वुल्फ खेलते हैं 1v1 डेजर्ट ईगल भाई। डेजर्ट ईगल से जीतेंगे। फुल कौन सी करनी है? ग्रोजा और मैक्स है, मैंने उसकी बारी है क्या पहले? उधर से पाप गया भाई। एक ही बारी में गया। बच्चे भाई मन के सच्चे होते हैं। दूसरी बारी गया बच्चा। अभी मेरी बारी। ओनली डेजर्ट में
इसको नहीं मालूम भाई मैं कितना प्रो खेलता हूँ। भाई पुरानी आईडी में मैं सीरियसली मैं ग्रैंड मास्टर था। मेरे पास हिप हॉप बंडल था, सीजन 2 था, सीजन 3 था, सब सीजन थे, सब क्रिमिनल्स थे भाई। पर वो गूगल आईडी नहीं थी, तो बैड लक। नहीं हेड लगा भाई, दूर से मारना है भाई। और फिर से भेज रहा है भाई। आई थिंक वो पीछे गया, 30 का डैमेज पड़ा भाई उसको। भाग भाग भाग, बिग बॉस बिग बॉस बिग बॉस। 5 का डैमेज, 6 का डैमेज। गाइस जोन नहीं आया अब तक। आया भाई, शैतान का नाम लिया, शैतान हाजिर। अरे वन टैप साला, वन टैप नहीं लग रहा। वन टैप भाई, वन टैप बोलते, खोपड़ी खोलते। हाँ भाई, इसमें भी वन टैप डालूंगा इसको। खेल के रखा है भाई सबको। CS रैंक में सबको मैंने खेला, इसमें भी इसको खेला। भाई मार भाई, थोड़े से बचा भाई। भाई हैकर कौन सा डांस कर रहा है भाई। एक गोली का था भाई मैं। अभी भाई बंदा प्रो खेल रहा है। जल्दी जीतना है भाई मेरे को मैच। जिता दे जिता दे। ओ भाई शी भाई, कौन सी गन ले रहा है भाई। MP5 भाई, MP5 किंग हैम, MP5 किंग हैम। मिनी उजी बच्चा। मैं उधर से पीछे से रश करता हूँ। पेल के रख दूंगा, पेल के भाई। मिनी उजी से बच्चे को पेल दिया। रिमोट देखना गाइस। इस वीडियो को लास्ट राउंड हो सकता है, गमन नहीं करने का। मिनी उजी लेते हैं, चलते हैं पेलने। भाई हो ना पेल दे। कैंपिंग कर रहे नहीं, किधर गया। दम है तो आगे आके दिखा ना भाई बॉट। पेल दिया बेटे को। थोड़ी
ठीक है गाइस, इस वीडियो के लिए बस टाइम मिलता है आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, शायोनारा।